तेज गर्मी से नदी सूखने से सारे मछली मर रहे होते हैं। तोता सबकी जान बचाने की सोचता है। तोता एक जेसीबी से गड्ढा खोदता है और देखते देखते तोता बहुत बड़ा गड्ढा बना लेता है। फिर दूर नदी में जाकर बाल्टी में पानी भरकर लाता है और तालाब को पानी से भरता है। फिर सभी मछलियां को बाल्टी में रखता है और लेकर आता है और मछलियां को पानी में छोड़ देता है और सबकी जान बचा लेता है। लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं